आपकी आवाज नहीं आ रही। Guys, now हेलो, हैं गुजरे बोलो सर जी। मैं क्या गुजर सर फेर चले गए। सर फेर चले, सर ने ला दा लुत्र अच्छा मिट्टी खेड़। हमजा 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 अकबर पुत्र, हमजा पुत्र, साल मैं हमजा कहना देखो ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਚਲੀ ਹਮਜ਼ਾ ਅਕਬਰ ਕੋਲ ਕੋਈ ਦਿਨ ਕੱਢ ਕੇ ਨਹਿਰ ਚ ਨਹਾ ਕੇ ਆਈਏ, ਜਿੰਨੀ ਗਰਮੀ ਪੈ ਰਹੀ। ਚਲੋ ਚਲੀਏ, ਅੱਜ ਕੱਲ ਹੀ ਚਲੀਏ ਕੱਢ ਆਪਣੀ। ਮੈਂ ਕੱਲ ਜੁਮਾ ਕਿਹਾ ਯਾਰ, ਹਮਜ਼ਾ ਲੀਵ ਕਰ ਰਹੀ ਔਰ ਜੇ ਹਫਤੇ ਨੂੰ ਚਲੀਏ। ਹਫਤੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਤੇ ਇਤਵਾਰ ਦਾ ਦਿਨ ਰੱਖ ਲਓ ਚਲੋ ਵੈਗਨਾਰ ਕੱਢ ਚਲੀਏ। ਯਾਰ। ਵੈਗ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਮੰਦੇ ਨਹੀਂ ਨੀ ਤੇ ਫਿਰ ਕਿਤੇ ਤੇ ਜਾਣਾ ਜਹਾਜ਼ ਤੇ। ਮੋਟਰਸਾਈਕਲਾਂ ਚੱਲਾਂਗੇ ਅਸੀਂ। ਹੋਣਾ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਜਣਿਆਂ ਨੇ? ਥੋੜੇ ਜਣੇ ਹੋਣੇ। ਦੋ ਮੋਟਰ ਕਿੰਨੇ? ਕੌਣ ਕੌਣ ਹੋਏਗਾ ਤੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ? ਤੂੰ ਹੋਏਗਾ, ਮੈਂ ਹੋਏਗਾ, ਮੌਲਵੀ ਹੋਏਗਾ, ਬਸ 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 ਕੋਈ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਵਧਾ ਲਓ। ਬਸ ਇੰਨੇ ਹੀ ਨੇ। ਐ ਮੈਂ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾ, ਉਹੀ ਐ ਮਾਰ ਆਏ ਮੌਲਵੀ ਆਏ। ਮੌਲਵੀ ਜੀ, ਮੌਲਵੀ ਤੂੰ ਵੀ ਆ ਗਿਆ। ਕਿਆ ਮਨੂਸ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਹੀ ਲਿਆ। ਲੱਗੇ ਮਾਰ ਤੂੰ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਤਾਂ ਸੁਬਹ ਸੁਬਹ ਨਿਕਲਾਂ, ਧੁੱਪੇ ਧੁੱਪ ਨਿਕਲਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ। ਤਾਂ ਸੁਬਹ 4 ਵਜੇ ਨਿਕਲ ਜਾਗੇ। ਨਹੀਂ ਇੰਨੀ ਵੀ ਕਾਲੀ ਕੋਈ ਨੀ, ਕੋਈ ਕੋਈ 5 ਵਜੇ ਨਿਕਲੀਏ, ਹਾਂ ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਆਰਾਮ ਆਰਾਮ ਨਾਲ। ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਠੀਕ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ, ਆ, ਮੇਰੇ ਪਿਛਲੇ ਐਤਵਾਰ ਦੇ ਕੰਮ ਪਏ ਨੇ 3-4। ਪਿਛਲੇ ਐਤਵਾਰ ਮੈਂ ਗਿਆ ਸੀ ਅੱਛਾ ਉੱਥੇ ਯੂਬੀਆ, ਸਹੀ। ਸੱਚੀ ਅਗਰ ਚਲੋ ਵੇਖ ਲਓ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਫਿਰ। ਨਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ, ਜੁਮੇ ਨੂੰ ਗਿਆ ਸੀ ਨਾ, ਹਾਂ ਤੇ ਤੂੰ ਬਹੁਤ ਆਪਣੇ ਸਵਾਦ ਕੰਮ ਆਇਆ। ਫਿਰ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਲਿਆ। ਚਲੋ ਵੇਖਣਾ ਮੈਂ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਲਾਉਣਾ। ਆ ਮੌਲਵੀ ਨੂੰ ਤੇ ਪੁੱਛ ਲੈ, ਮੌਲਵੀ ਹੁਣ ਬੋਲਿਆ ਤੇ ਸਹੀ, ਪਰ ਇਹ ਉਹ ਮੋਬਾਈਲ ਮੌਲਵੀ ਰੱਖ ਕੇ ਸਾਈਡ ਤੇ ਤੁਰ। ਸੁਤਾ ਹੀ ਲੱਗਦਾ। ਹਾਂ ਗਲਤੀ ਨਾਲ ਉਹਨੇ ਕਲਾਸ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਲਈ। ਚਲੋ ਮੈਂ ਸਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ। ਨਾ ਪੁੱਛ ਲੈ ਸਰ ਜੀ, ਸਰ ਦਾ ਨੈੱਟ ਫੋਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਲਿਆਕਤ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਲਿਆਕਤ ਬਾਈ, ਮਾਈਕ ਤੇ ਅਨਮਿਊਟ ਕੀਤਾ ਲੇਕਿਨ ਬੋਲਦਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ। ਲਿਆਕਤ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਲਿਆਕਤ ਵੀ ਸਰ ਬਣੇ ਹਨ। ਲਿਆਕਤ ਬਾਈ,
ਲਿਆਕਤ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਟੂਵਲ ਦੇ ਬਿਆ ਕਲਾਸ ਲੈ ਆਏ ਆ। ਓਕੇ ਸਰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਬਰ ਕਰੋ, ਸਬਰ ਉਨ ਵਸਹਿਲ ਉਨ ਮਰਹਬਾ। ਯਾਰ ਕੇਐਸ ਕੇ ਹੋਣੀ ਇੰਨੀ ਗਰਮੀ ਦੇ ਸਾਡੀ ਬਣੀ ਕੀ ਬਣੇਗਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਆਣਾ ਕਿੰਨਾ ਨੇ 20 ਨੇ 20 ਨੇ ਨਹੀਂ ਆਣਾ 19 ਨੇ ਆਣਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਨਹੀਂ 20 ਨੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਲਾਸਾਂ ਨਹੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ? ਨਹੀਂ ਕਲਾਸਾਂ ਪਾਗ ਨੇ ਫਿਰ ਛੁੱਟੀਆਂ 3 ਮਹੀਨੇ ਦੀਆਂ। ਆਹੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 2 ਮਹੀਨੇ ਦੀਆਂ ਛੁੱਟੀਆਂ ਨਾ ਸਾਨੂੰ 1 ਮਹੀਨੇ। ਲਿਆਕਤ ਬਾਈ ਆਪਣਾ ਮਾਈਕ ਸਹੀ ਕਰਾਓ। ਸਾਧ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਕੀ ਕਰੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਲੈਬ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਹੋਣੀ ਨਾ ਉਧਰ ਉਹ ਜਿਹ ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ ਕਰਨਾ ਉਸ ਦਿਨ ਤੂੰ ਦੋ ਦੋ ਰਖਵਾਉਣੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਯਾਨੀ ਕਿ ਹਫ਼ਤੇ ਜੇ 5 ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਜਾਣਾ ਨਾ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਕੰਮ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਦਿਨ ਜਾਣਾ ਪਵੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਕੰਮ ਸਾਡਾ ਹੀ ਹੋਵੇ ਲੇਕਿਨ ਟੀਚਰਾਂ ਨਾਲ ਐਸਾ ਅਰੇਂਜਮੈਂਟ ਕਰ ਜਿਸ ਦਿਨ ਜਾਈਏ ਉਸ ਦਿਨ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਅਗਲਾ ਟੀਚਰ ਵੀ ਲੱਭੇ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇੱਕ ਲੈਣ ਨਾ ਜਾਈਏ ਜਾਈਏ ਤੇ ਦੋ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ। ਅੱਛਾ ਤੁਹਾਡਾ ਪੇਪਰ ਦਾ ਕੀ ਬਣਿਆ ਡਰਾਇੰਗ ਦਾ ਫਿਰ? ਪੇਪਰ ਚ ਸ਼ਰਾਰ ਨੇ ਠਾਤਾ ਉਹ ਕਹਤਾ ਯਾਰ ਆਪਕਾ ਕੋਡ ਚੇਂਜ ਹੈ ਯੇ ਸਬਜੈਕਟ ਹੋਰ ਹੈ ਵੋ ਹੋਰ ਹੈ ਬੇਸ਼ੱਕ ਪੇਪਰ ਸੇਮ ਹੀ ਆ ਆਪ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਲੇਕਿਨ ਮੇਨ ਮਸਲਾ ਕੋਡ ਦਾ ਕਹਤੇ ਸਮੈਸਟਰ ਸੈੱਲ ਜਾਂ ਐਡਮਿਨ ਸੇ ਜਾ ਬਾਤ ਕਰ ਲਓ। ਮੈਂ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਸਮੈਸਟਰ ਸੈੱਲ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਕਹਿਤਾ ਨਹੀਂ ਐਸੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆਪ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਸ਼ਰਾਰ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਸੱਚੀ ਆਪ ਕਾ ਹੀ ਸਬਜੈਕਟ ਥਾ ਜੋ ਹਮਨੇ ਪੜ੍ਹਾ ਥਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿਸ ਮੇਂ ਮੇਰਾ ਐਸਾ ਹੈ ਕਹਤੇ ਆਪਕੇ ਸਾਥ ਕੋਈ ਹੋਰ ਵੀ ਹੈ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਾਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਹੈ ਕਹਤੇ ਉਸੇ ਵੀ ਲਿਆਓ ਫਾਇਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਆਪ ਘਰ ਜਾਓ ਇਤਨੀ ਗਰਮੀ ਮੈਂ ਆਏ ਹੋ ਮੈਂ ਹਮ ਉਸੇ ਮਸ਼ਵਰਾ ਤੋਂ ਕਰਤੇ ਆਪਨੇ ਮਸ਼ਵਰਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਐਸੇ ਪੇਪਰ ਦੇਣੇ ਬੈਠ ਗਏ ਕਿਤਨੀ ਗਲਤ ਬਾਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਸੱਚੇ ਹਮ ਇਸ ਲਈ ਨਹੀਂ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕੀਆ ਆਪਸੇ ਕਿ ਆਪ ਹਮੇਂ ਪੇਪਰ ਹੀ ਨਾ ਦੇਣੇ ਦੇ ਉਠਾ ਹੀ ਨਾ ਦੇ ਤਾਂ ਵੋ ਸਰ ਜੀ ਫਿਰ ਹਮਨੇ ਥੋੜੀ ਸੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀ ਥੀ ਕਿ ਪਾਸ ਹੋ ਜੇ ਤੇ ਸ਼ਰਾਰ ਵੀ ਅੱਗੋਂ ਫਿਰ ਹੱਸੇ। ਤੇ ਹੁਣ ਫਿਰ ਸ਼ਰਾਰ ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਆਪ ਸਮਰ ਮੈਂ ਆਏ ਹੋ ਸਮਰ ਚ ਆਣਾ? ਬੜੀ ਕਹਾਣੀ ਪਾਈ ਲੇਕਿਨ ਨਹੀਂ ਮੰਨਿਆ। ਆਹੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਰ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਬਜੈਕਟ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਸਮਰ ਚ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਤਾਂ ਕਨਫਰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਨੇ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਹੈ ਕਿਸਨੇ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ। ਚਲੋ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਪਤਾ। ਹਾਂ 20 ਦੀ ਵਾਮ ਨਾ ਦੇ ਬੈਠਾ ਸਾ ਤੂੰ ਪੇਪਰ? ਹਾਂ 20 ਵਾਲੀ ਵਾਮ ਨਾਲ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੀ ਪੇਪਰ ਪੜਾ ਤਾਂ ਸੇਮ ਪੇਪਰ ਸੀ। ਹਾਂ ਤੇ ਵਾਮ ਕੈਸੀ ਸੀ 20 ਦੀ? 20 ਵਾਲੀ ਵਾਮ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਪਹਿਲੇ ਹੋਈ ਹੈ ਮੇਰੀ ਮੇਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਨਾਲ ਗੱਲ ਤੇ ਸਮਝ ਗਿਆ ਨਾ ਤੂੰ ਕਿਹੜੀ ਵਾਮ ਮੈਂ ਕੱਲੇ ਨਹੀਂ ਘਾੜ ਕੇ ਦੀ ਲੈ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਆਮ 5-3-4 ਉਹ ਆ ਰਹੀ ਸੀ। ਹਾਂ ਉਹ ਵੀ ਬੈਠੀ ਨੇ ਕਲਾਸ। ਹਾਂ ਉਹ ਵੀ ਬੈਠੀ ਸੀ ਆਮ। ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਲਿਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਰਾਇੰਗ ਸਮਝਾ ਦੇਵਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਆਉਂਦੀ ਹੋਣੀ। ਉਹ ਮੈਂ 20 ਦਾ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਕਿੱਥੇ सर? आपकी आवाज नहीं आ रही सर। नहीं सर सर आवाज नहीं आ रही सर आपकी तस्वीर आ रही है। आप आ रही है? यस सर आप आ रही है। ओके ऑल राइट देन आई थिंक इट्स फाइन नाउ। मैं जस्ट सर ये कैसे का 3 मिनट में नहीं एक्चुअली आज ना पावर का इश्यू है जिसकी वजह से वो इंटरनेट का वो प्रॉब्लम हो रहा है। ओके सर सर इमरान खान के दौर में
लोड बहुत ज़्यादा हो जाता है ना, तो वो ये हमारा पुराने पिछले 30 साल पुराना जो हमारा बिजली का सेटअप है, तो वो लोड नहीं उठा पाता। तो वो जब थोड़ा सा लोड पड़ता है, आजकल एसी लगते हैं, तो वो गर्म भी है आजकल, एक्चुअली लोड शेडिंग नहीं है, एटलीस्ट हमारे एरिए में लोड शेडिंग एक्चुअली नहीं हो रही। सिर्फ सिस्टम है ना आपका, वो ट्रिप कर जाता है लोड की वजह से। यस सर। तो तो सर आज आप एग्जाम लेने गए हैं केएस के? नहीं बेटा, मीटिंग थी हमारी। ओके सर। अच्छा गुजर हुंदा फिर मैं चलेंगे। हुंदास की कह रहे हैं सर? पेपर अच्छा मैं क्या, उन्होंने कहना सी लाओ तुहानू ड्राइंग। अच्छा मैं 2.0 का एक बच्चा सी, उन्होंने मिलिया सी सीपी कोर्स वर्क सर नहीं दिता सी सर की नाम है जो पेपर लै रहा सी शराज, नहीं सर शराज। अच्छा तो सही। उन्होंने मैं ओ सीपी बना के पूरा सेंड किया मैं कह लो। अच्छा सही। अच्छा आवाज अभी तक आ रही है? सर आ रही है लेकिन सर हाइड एंड सीक हो रहा है सर। हाँ वो चलता है, कोई बात नहीं। छोटे छोटे मसले मसाइल होते रहते हैं। ओके यू कैन सी द स्लाइड्स राइट? नो सर। यस सर। गाइस यस सर वी कैन सी सर। अभी क्या आ जाएगी स्लाइड्स? तो रोटरी कंप्रेसर, रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर्स हैं। अब रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर्स के पास चले आज में यहां पर रैम्स होते हैं। एक्चुअली इसमें कोई इंजन की तरह कैमशाफ्ट वगैरह लगाने की आपको जरूरत नहीं पड़ती, आप सिंपली रहते हैं और वो ऑटोमेटिकली वो ऑपरेट हो जाते हैं। जब आपका पिस्टन नीचे मूव करता है, ऑटोमेटिक वैक्यूम क्रिएट होता है, तो उसके प्रेशर से आपका इंटेक वाल्व ओपन हो जाता है। और चूंकि यूनि डायरेक्शनल होता है, सिर्फ इसी डायरेक्शन में ओपन हो सकता है, तो वो अंडर द एक्शन ऑफ प्रेशर डिफरेंस ओपन हो जाता है। और जब आप उसको गैस आ जाती है, उसके बाद वो ट्रैप हो जाती है अंदर कंप्रेसर टू हायर प्रेशर। और जब प्रेशर बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर जाता है अंडर द एक्शन ऑफ दैट प्रेशर, आपका जो एग्जॉस्ट वाल्व है वो ओपन हो जाता है एंड द गैस एक्चुअली द कंप्रेस्ड गैस मूव्स इनटू द एग्जॉस्ट पाइप। इसका बेसिकली हाउ टू सिलेक्ट पर्टिकुलर टाइप ऑफ, आपके पास अगेन डाटा होता है, मैनुअल्स होते हैं, टेबल एंड चार्ट्स होते हैं। ये एक वह एक सैंपल आप चार्ट है आपके पास, जिसमें आप आपके पास अपनी जो डिस्चार्ज है, दूसरा इनलेट कैपेसिटी की आपने जो भी आपकी इनलेट कैपेसिटी है एंड द डिस्चार्ज प्रेशर की जो रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक आप पहले तो ये स्पेसिफाई करते हैं कि कौन सा प्रेशर, कौन सा पर्टिकुलर टाइप ऑफ कंप्रेसर आपकी एप्लीकेशन के लिए सूटेबल है। ठीक है, तो आप यहाँ पे देखें, अब ये जो रेक्टेंगल है ये डायाफ्राम कंप्रेसर के लिए है और ये रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर के लिए है। नाउ यू कैन व्हाट यू कैन सी हियर दैट सिंपल रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर हैज द हाईएस्ट डिस्चार्ज प्रेशर इन बार। तो उसमें आप ये देखें, अगर आपको हाई प्रेशर हाई एग्जॉस्ट प्रेशर चाहिए देन यू हैव टू गो फॉर रेसिप्रोकेटिंग टाइप ऑफ कंप्रेसर। सो यू नीड टू गेट उसमें आपके पास जो इनलेट कैपेसिटी है उसकी भी एक लिमिटेड रेंज होती है। ऐसे नहीं कि आप लिमिटेड कैसे डिजाइन कर सकते हैं, उसको ऑपरेट कर सकते हैं, या फिर यह रेंज। तो इस इन रेंजेस के अंदर जो बेस्ट सूटेबल आपके पास कंप्रेसर की ऑप्शन आती है, आप उसको सेलेक्ट करते हैं। एक और ऑप्शन जो यहाँ पे टेक्निकल डेटा में नहीं लिखी हुई होती है कॉस्ट की, क्योंकि
क्योंकि ये जितने भी कंप्रेसर्स हैं इनके कॉस्ट का जो फैक्टर होता है वो डिफरेंट होता है. एंड इन द सेकंड स्टेज वी आल्सो हैव टू कंपेयर डिफरेंट पॉसिबल कंप्रेसर्स इन टर्म्स ऑफ कॉस्ट. ठीक है, तो ये सारे आप यहाँ पर अगर आप आते हैं सेंट्रीफ्यूगल एक्सेल टाइप कंप्रेसर्स में आते हैं, ये देखें एक एक्सेल कंप्रेसर को अगर हम देखें तो आपके पास इनलेट मैक्सिमम फ्लो रेट आप एक्सियल कंप्रेसर के जैसे अचीव कर सकते हैं एट द सेम टाइम. ठीक है, तो ये चीजें सारे फैक्टर्स होते हैं जो आपको देख आपने कंप्रेसर्स को सेलेक्ट करना होता है. ठीक है, इसी तरह डेटा होता है इन फॉर्म ऑफ टेबल्स टू शो ऑपरेटिंग कंडीशन ऑफ वेरियस कंप्रेसर्स. तो ये जो आपके पास मेंशन है ये जो है दैट इज मोर लाइक अ डेटा सेट फ्रॉम पर्टिकुलर सप्लायर्स. प्रोडक्ट्स होती हैं उसके बाद आप टेबल बनाते हैं और उसमें उसकी सारी कैपेसिटीज हैं वो लिखी होती हैं. उसमें एयर इनलेट कैपेसिटी यानी फ्लो रेट, मैक्सिमम डिस्चार्ज प्रेशर, एफिशिएंसी ऑपरेटिंग स्पीड और मैक्सिमम पावर. और उसमें वो अपनी तरफ से पॉसिबल एप्लीकेशन भी जो है ना वो लिख देते हैं बिकॉज एक्चुअली द सप्लायर्स एक्चुअली दे हैव क्वाइट एक्सपीरियंस. आपने If you are, if you want to acquire a compressor, आप किसी भी सप्लायर के पास जाते हैं तो आप तो मे बी आप कंप्रेसर अक्वायर करने जा रहे हैं, सप्लायर जो मैन्युफैक्चर में यूज होते हैं तो वो भी स्पेसिफाई कर देते हैं इन सच टेबल्स. आपके दैट इज एक्चुअली मच ईजियर टू कंटेम्पलेट एज कम्पेयर टू दिस पर्टिकुलर प्लॉट दिस पर्टिकुलर ग्राफ. यहाँ से आप जो है ना वो उसको स्पेसिफिक उसको चूज कर सकते हैं जो भी आपने कंप्रेसर अपने पर्टिकुलर एप्लीकेशन के लिए यूज करना है. ठीक है, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेज ऑफ डायनामिक एंड रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर्स, ये जो है आई एम गोइंग टू स्किप इट. इसको आप देख लीजिएगा, आपको हैंडआउट्स में ये सारी चीज़ें होंगी. ये बहुत ही सिंपल सी बेसिक सी चीज़ें हैं और ड्यूरिंग द डिस्कशन मैं आपको बता भी चुका हूँ, तो आप इनको जो है ना वो देख लीजिएगा. एंड इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन ऑलवेज आस्क. ठीक है, अब सिलेक्शन कंसिडरेशन में सबसे पहली चीज़ जो है ना वो सेफ्टी है. अब सेफ्टी में पहली चीज़ जो है ना वो गैस के लिमिटिंग प्रॉपर्टीज हैं कि जो भी जैसे अभी एक हाइड्रोजन की एग्जांपल थी उसमें आप यू हैव अ लिमिटेशन टुवर्ड्स द मैक्सिमम टेम्परेचर, आप कितना टेम्परेचर अलाउ कर सके बिकॉज हाइड्रोजन इज हाईली फ्लेमेबल गैस. इसी तरह दूसरी भी गैसेज होती है जो हाई प्रेशर के ऊपर जाकर डीकम्पोज हो सकती हैं एंड दैट डीकम्पोजिशन में भी हार्मलेस और इट में भी हार्मफुल. और वो सारी जो गैस की प्रॉपर्टीज हैं यू हैव टू कंसिडर दैन एंड उसकी फ्लेमेबिलिटी भी आपने देखी, उसकी टॉक्सिसिटी भी आपने देखी कि उसकी जो जो इनिशियल प्रेशर है उसके ऊपर क्या उसकी प्रॉपर्टीज हैं और जो फाइनल आपने टेम्परेचर और प्रेशर अटेन करना है उसके ऊपर उसकी प्रॉपर्टीज हैं कंसिडर ऑल दीज फैक्टर्स. अब एक पर्टिकुलर गैस हो सकती है जो कि कुड बी स्लाइटली एसिडिक इन नेचर, तो वो मटेरियल्स हमने उसमें यूज किए हैं. फॉर एग्जांपल डायफ्राम, मैं आपको केस स्टडी अपनी बताता हूँ कि हमारे पास एक डायफ्राम टाइप पंप हम यूज करते थे फ्यूल के लिए अपने इंजन में एक्सपेरिमेंट्स करने के लिए. अब वो डायफ्राम का जो मटीरियल गुड इनफ फॉर वन पर्टिकुलर फ्यूल आइसोप्रोपेन, और आइसोप्रोपेन में हमने अगर टॉलुइन डालनी है या फिर एनिजोल डालनी जो कि हम एडिटिव्स डालते थे उनके उनकी टॉक्सिसिटी जो है वो दे वर टॉक्सिक बट दे वर नॉट टॉक्सिक फॉर द पर्टिकुलर मटीरियल फ्रॉम दिस डायफ्राम इज मेड, तो ऑलवेज गुड. लेकिन जब हमने एक हमने डाला एसीटोन, अब एसीटोन हम आमतौर पर यूज करते हैं जो नेल पॉलिश रिमूवर होते हैं वो एसीटोन टिपिकली मेड ऑफ एसीटोन, बट एसीटोन वाज टॉक्सिक फॉर दैट पर्टिकुलर मटेरियल फ्रॉम व्हिच दैट डायफ्राम वाज मेड. वो दो हफ्ते तक वो चला और अल्टीमेटली वो जो डायफ्राम जो कि हार्ड हो गया बिकॉज दैट पर्टिकुलर मटीरियल जो हमने यूज किया वो
toxic diaphragm की मटेरियल पे, वी ऑल्सो हैव टू कंसिडर दीज थिंग्स, ओवर प्रेशर प्रोटेक्शन, ये चीज़ हमें देखनी है कि हमारे पास कोई भी इक्विपमेंट जो कंप्रेसर हमने लगाया अगर वो ओवर प्रेशराइज हो जाता है, प्रेशरिंग एक पर्टिकुलर से इंक्रीज कर जाता है, उसके लिए सेफ्टी इक्विपमेंट हमने कौन सा लगाया। टिपिकल या प्रेशर रिलीज वाल्व हम यूज करते हैं, हम आगे आएगा भी इकोनॉमिक्स हमने देखनी है। मैं आपको हर लेक्चर में ऑलमोस्ट मैं आपको ये बता सकता हूँ कि कोई भी एक इंजीनियरिंग सॉल्यूशन होता है या कोई भी टेक्निकल या भी कोई भी एक एंटरप्राइज है सिर्फ प्रोडक्ट जो है वो उसका गोल नहीं होता, उसका अल्टीमेट गोल होता है प्रॉफिट। इकोनॉमिक्स को उसकी कॉस्ट फैक्टर्स को किसी भी प्रोजेक्ट की जरूरत है, तो इट सेम अप्लाइज हियर, वी हैव टू कंसीडर द लाइफ साइकिल कॉस्ट ऑफ कंप्रेसर। अब अगर हमारे पास दो पॉसिबिलिटीज हैं कॉम्प्रोमाइज कर लेंगे बिकॉज लाइफ साइकिल कॉस्ट का जो डिफरेंस है दैट इज ह्यूज। तो ये चीजें हमें कंसिडर करनी पड़ती है व्हेनेवर वी आर सिलेक्टिंग अ पर्टिकुलर कंप्रेसर। यूजर एंड वेंडर कैपेबिलिटीज एंड फैसिलिटीज फॉर मेंटेनिंग इक्विपमेंट, ये भी बहुत जरूरी होता है। आपने मैंने आपको पहले ही बताया था कि कोई भी बॉयलर के केस में मैंने आपको ये बताया था कि कोई भी एक अच्छा सोफिस्टिकेटेड इक्विपमेंट वो होता है जो कि रिपेयर करने में आसान हो। आपने बहुत हाईली एफिशिएंट एक बॉयलर बना लिया जिसको आप ओपन करके उसको रिपेयर कर सकते हैं। अगर कोई इसका मतलब पूरा बॉयलर आपको स्क्रैप करना पड़े, दैट इज नॉट अ वेरी गुड डिजाइन, दैट इज एक्चुअली अ पुअर डिजाइन। तो हम चीज भी देखिए, हम जो पर्टिकुलर जो कंप्रेसर वायर करना चाह रहे हैं उसके लिए आप उसका अपना डिजाइन कर सकते हैं। और सेकेंडली वो पर्टिकुलर जो डिजाइन है उसके लिए हमारे पास पार्ट की अवेलेबिलिटी हो जाती है, उसके लिए रिपेयर हमारे पास अपनी लोकल वर्क फोर्स ये चीजें जो हमारी डेली लाइफ से रिलेटेड है वो कि हमारे पास गाड़ी मुख्तलिफ कंपनीज हैं, उन कंपनीज में जब भी हम जाते हैं कोई भी चीज़ परचेज करने के लिए जाते हैं तो सबसे पहले यही पूछते हैं कि यार इसके पार्ट्स अवेलेबल हैं कि नहीं, इसके मैकेनिक अवेलेबल हैं या नहीं, अगर इसमें कोई चीज़ ख़राब हो जाए तो वो कितनी आसानी से रिपेयर हो जाएगी या नहीं होगी। तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है किसी भी चीज़ को सेलेक्ट करने के लिए। ठीक है, हमारे यहाँ जो सबसे ज़्यादा पिछले 20 सालों में अभी जो बंद होगी पिछले 20 सालों में जो सबसे ज़्यादा मेरी गाड़ी को लेकिन वो सबसे ज़्यादा बिकती सिर्फ इसलिए थी कि उसकी वेंडर कैपेबिलिटी और रिपेयर फैसिलिटीज स्पेयर पार्ट्स मैकेनिक सब इतने रेडली अवेलेबल थी, मतलब कि आप हर गली के नुक्कड़ पे आपको मैं पार्ट्स के रिलायबल होना चाहिए। तो ऐसे नहीं कि आपने बहुत अच्छा इक्विपमेंट खरीदा बट वो एक हफ्ते के बाद जो है ना वो खराब हो गए। ठीक है, जस्ट अ सेकंड। Okay. So,
particular limit. And the excess pressure is released. The pressure is necessary. And the pressure is relieved by allowing the pressure due to flow from auxiliary passes out of the system. So, one Marathi, safe limit has pressure used for maintaining the equilibrium, pressure release valve use karte hain. ठीक है अब साइकिल एनालिसिस अभी इसका जो है वर्किंग साइकिल है तो ये आप लोग पहले से हमारा एनालिसिस कर चुके होंगे तो स्किप थ्रू दैट तो इसमें बेसिकली द फोर फोर्सेस दैट वी कैन सी हियर वन इज कंप्रेशन एंड देन डिस्चार्ज फ्रॉम 2 टू 3 दैट्स एक्चुअली एट अ कांस्टेंट प्रेशर Expansion, so we have the discharge cycle with here, and then again induction at constant pressure. Now, guys, here you have noted is the engines ke jo cycle hote hain, uske engine mein work output hum zyada lete hain, to uske cycles ki direction hamesha clockwise hoti hai. Lekin jo compressor hai, compressor ka jo cycle hai, iski jo direction hai, that is actually anti-clockwise. That actually means ki we are actually the work is being put into this particular cycle. ठीक है ये work per cycle का ये formula है इसको जो है वो आपको याद करने की जरूरत नहीं है if there is any numerical in the exam you will get the formula. ठीक है तो mass जो है वो conserve रहता है इसमें volume conserve नहीं होता लेकिन mass जो है ना that is actually conserved. अब इसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट एफिशिएंसी जो यूज़ करते हैं हम इसमें वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी यूज़ करते हैं जो कि आप लोग एक्सपेरिमेंट्स में कैलकुलेट भी कर चुके हैं सो यू ऑलरेडी हैव अ लिटिल बिट ऑफ इंट्रोडक्शन टू द वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी सो बेसिकली द वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी का जो फॉर्मूला है दैट्स द वॉल्यूम ऑफ फ्री एयर डिलीवर्ड और डिवाइडेड बाय द स्वेप्ट वॉल्यूम ऑफ द पिस्टन स्वेप्ट वॉल्यूम जो होता है दैट्स एक्चुअली थ्योरेटिकली द वॉल्यूम That is the swept volume is the theoretical volume होता है जो theory इतना volume induced होना चाहिए compressor में लेकिन actually नहीं होता इससे कम होता है तो that actually determines our volumetric efficiency. Work and power की जो है वो फॉर्मूलाज हैं तो इनकी डिटेल में हम नहीं जा सकते बिकॉज ऑफ द टाइम लिमिटेशन टुडे यू कैन हैव अ लुक ऑन दैट एंड इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस यू कैन आस्क मी तो ये हमारे पास है वर्क डन कैलकुलेट फ्रॉम द पीवी कर्व जो मैंने आपको साइकिल दिखाया था पीछे और ये हमारे पास एडियाबैटिक पावर है पावर सप्लाई एंड एडियाबैटिक कंप्रेशन दैट्स नॉट एक्चुअली द पावर supplied to the electric motor that's actually the power supplied power being input for the adiabatic compression power supplied in isothermal compression agar ye basically hai theoretical power supplied hai jo ki humne actually transfer ki hai gas ko if the compression is adiabatic or if the compression is isothermal तो ये उनको इन फार्मूलाज के जरिए से हम कैलकुलेट करते हैं एक्चुअली द इनपुट जो कि एक पावर जो हम सप्लाई करते हैं टू एक्चुअली रन द कंप्रेसर दैट्स गिवन बाय एक्चुअल पावर और फ्रिक्शन पावर ठीक है दैट्स एक्चुअली क्वाइट सिमिलर टू द इंजन्स इंजन में भी हम ब्रेक पावर और इंडिकेटेड पावर फ्रिक्शन पावर यूज़ करते हैं सिमिलरली हम कंप्रेसर्स में भी शाफ्ट पावर एक्चुअल पावर और फ्रिक्शन पावर यूज़ करते हैं ठीक है हमारे पास डिफरेंट टाइप्स ऑफ एफिशिएंसीज हैं बेस्ड ऑन व्हाट आई हैव शोन यू इन प्रीवियस टू स्लाइड्स एडियाबेटिक एफिशिएंसी है एडियाबेटिक एफिशिएंसी इज एडियाबेटिक पावर दैट इज बीइंग सप्लाइड टू द गैस इफ द प्रोसेस एडियाबेटिक डिवाइडेड बाय द एक्चुअल पावर mechanical efficiency is the efficiency rated hoti hai to that is actual power divided by shaft power actual power divided by actual power and the overall efficiency jo hai wo hamare paas
एडियाबेटिक पावर डिवाइडेड बाय शाफ्ट पावर के फॉर्म में कैलकुलेट की कंप्रेसर सिस्टम के कंपोनेंट्स हैं। आप ये कंप्रेसर्स का जो पार्ट था वो हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया, कंक्लूड हो गया। नाउ इसके ऊपर रिज्यूम करते हैं। रिज्यूम द लेक्चर। सो कंप्रेसर सिस्टम के कंपोनेंट्स की बात करते हैं, तो हम एयर फ्लो के साथ चलते हैं। तो एयर फ्लो के जब हम बात करते हैं, तो सबसे पहली चीज, सबसे पहला कंपोनेंट दैट कम्स इन कॉन्टैक्ट विद द एयर इज द इंडिकेटर। तो उसमें बेसिकली एक्चुअली प्रिवेंट्स द डस्ट फ्रॉम एंटरिंग द कंप्रेसर। अगर हम इसको नहीं करेंगे तो एक्चुअली डस्ट विल कॉज स्टिकिंग वाल्व्स, स्पोर्ट सिलेंडर्स एंड एक्सेसिव एयर। फिर उसके बाद आता है इंटरस्टेज कूलर्स हैं, जो कि मैं आपको पहले कहा कि इंटर कूलिंग जो हमें करनी पड़ती है टू इंक्रीज एफिशिएंसी एंड एक्चुअली टू इंक्रीज द फाइनल प्रेशर रेशियो। अगर हम इंटर कूलर यूज़ नहीं करेंगे तो हमारे जो फाइनल प्रेशर है दैट इज एक्चुअली लिमिटेड बिकॉज ऑफ द हाई टेम्परेचर। आफ्टर कूलर्स हैं, वो भी हम यूज़ कर लेते हैं। इसमें एयर ड्रायर्स हैं। अब ड्रायर्स जो इसके लिए यूज़ करते हैं हम ह्यूमिडिटी को रिमूव करने के, कैविटेशन डेंजरस होती है वहां जहां पे कैविटेशन बबल
एग्जॉस्ट केस में आपने देखा था कि अगर एग्जॉस्ट केसेस में आपके पास वाटर वेपर्स कंडेंस हो जाएंगे, एसिडिक गैसेस उसमें डिजॉल्व, उनमें ह्यूमिडिटी जो है एक्चुअली दैट एंड कैन बी क्रोसिव, तो इसी करते हैं। एक तो एक कि हमारे पास ह्यूमिडिटी जो है वो कंडेंस होके ग्रेविटेशन प्रोड्यूस कर सकते हैं, जेनेटिक और मास के पार्टिकल जो होते हैं मेम्ब्रेन्स लगती हैं वो उनके जो मेम्ब्रेन को रिमूव करने के लिए एयर ड्रायर्स जो है वो लगाए जाते हैं, ठीक है। मॉइस्चर जो है तो इसको आप तरह देख लीजिएगा, क्योंकि ये टिपिकल हमारे कंप्रेस्ड एयर सिस्टम का कंपोनेंट है, तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू लुक एट दिस। तो ये हमारे पास जो चलो ये एक लगे हैं और एक इंटरकूलर भी लगे हैं, ये मतलब कंप्रेसर की असेंबली है, और ये वेसल्स हैं जहाँ पे हम कंप्रेस करने के बाद जो वो एयर को जो हम उसमें ट्रैप कर लेते हैं। इसके बाद ये पाइप से थ्रू जब कंप्रेस डिलीवर होती है, तो इसमें यहाँ पे हमारे पास दैट्स मेन रिजर्वायर फॉर द कंप्रेस्ड एयर, ठीक है। उसके बाद हमारे पास फर्दर जो हाई प्रेशर पाइपलाइन है जो कि हाई प्रेशर कंप्रेस्ड एयर को सप्लाई कर रही है, और उसी के साथ जो है मुख्तलिफ पॉइंट्स के ऊपर जो मुख्तलिफ वर्कर्स हैं वो प्रेशर पता करके अपने जो भी कमांड निकल रहे हैं उसके लिए यही कर रहे हैं, ठीक है। तो ये एक बहुत ही बेसिक कॉम्प्लिकेटेड कंप्रेस्ड एयर सिस्टम्स और उनमें कंपोनेंट्स को आइडेंटिफाई करें, बिकॉज यू मे बी आस्क टू आइडेंटिफाई डिफरेंट कंपोनेंट्स फ्रॉम अ सिमिलर फिगर इन द एग्जाम, ठीक है। आप कंप्रेसर्स के एफिशिएंट ऑपरेशन के लिए क्या चीजें जरूरी हैं तो बहुत ध्यान से देखें। सबसे पहली चीज जो हमारे पास एफिशिएंट ऑपरेशन के लिए वो है जी, सर काइंडली एक दफ़ा दोबारा एलाबोरेट कर दें सर, वो आपकी आवाज़ नहीं आ रही थी। चलो यार रिकॉर्डिंग में देख लेना, अभी लेक्चर खत्म सर कर रहे हैं, बहुत लंबा भी जा रहा है तो सर रिकॉर्डिंग में भी ऐसे ही आवाज़ आएगी सर। से वो प्रॉब्लम है, रिकॉर्डिंग तो मेरे एंड पे होती है वो, तो दैट शुड बी प्रॉब्लम थी। ओके मैं दोबारा करता हूँ। तो ये हमारे पास है ना ये कंप्रेसर की असेंबली है, यहाँ पे ये जो बेसिकली फ्लोर को उन्होंने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, आप उसे कलर स्कीम से देख सकते हैं। ये वाला जो पार्ट है दैट द ब्लू पार्ट है दैट इज एक्चुअली द कंप्रेसर रूम, और ये जो स्लाइटली ग्रीनिश पार्ट है दैट्स एक्चुअली द फैक्ट्री फ्लोर। तो ये जो हमारे पास कंप्रेसर रूम है, अभी इनको अलग रखना इसलिए भी जरूरी होता है बिकॉज कंप्रेसर इज एक्चुअली अ डेंजरस इक्विपमेंट, तो उसको हमेशा अलग रखते हैं कंप्रेसर रूम्स में। अब ये हमारे पास कंप्रेसर लगा हुआ है, ठीक है, दो रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर लगे हुए हैं, ये जो है ना यहाँ से डिलीवर कर रहे हैं हाई प्रेशर एयर को इस डायरेक्शन में डिलीवर कर रहे हैं। अब ये इसके ऑक्सिलरी इक्विपमेंट है कंप्रेसर्स के, तो ये यहाँ पे हमारे पास इंटरकूलर्स है, ये पर्टिकुलर इक्विपमेंट है दैट्स प्रॉब्ली इंटरकूलर और या फिल्टर्स हैं, तो क्योंकि इसमें बहुत डिम सी पिक्चर, तो जस्ट टू गिव यू एन आइडिया, तो ये इसके डिफरेंट जो है वो ऑक्सिलरी इक्विपमेंट जो आपके पिछली दो स्लाइड्स में है वो यहाँ पे लगे हुए हैं, ठीक है। ये हाई प्रेशर जो कंप्रेस्ड एयर है ये आपके पास आ रही है यहाँ पे, और ये हमारे पास प्रेशर वेसल लगी हुई दैट एक्चुअली स्टोर्स द हाई प्रेशर और स्टोर्स द कंप्रेस्ड एयर, और यहाँ से फिर आगे सप्लाई होती है, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास ये जो है ना वो जो ट्रैप्स लगे हुए हैं जो ह्यूमिडिटी के लिए जो है ना वो ट्रैप्स होते हैं, और उसके पर्टिकुलर मॉनिटरिंग के लिए
इक्विपमेंट्स लगे हुए हैं जो उसकी मॉनिटरिंग के लिए, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास जो ये ग्रीन कलर के जो पाइप्स हैं, दे आर एक्चुअली सप्लाइंग द कंप्रेस्ड एयर फ्रॉम दिस प्रेशर वेसल टू द फैक्ट्री फ्लोर। अब ये सारे जो आपके ऊपर जो ऊपर से ये जो ग्रीन कलर के जो पाइप As you can see, a slightly smaller diameter pipes are being joined to this main supply line, और वहाँ से flexible hoses के जरिए से supply करती है, and they use that supply to operate the pneumatic equipments. ठीक है, ये दो workers आपको नजर आ रहे हैं, उन्होंने हाथ में कुछ पकड़ा हुआ है, that's probably a pneumatic equipment, और ये वाला वर्कर जो है ये इस बैरल के ऊपर काम कर रहा है, और ये इसे सम सॉर्ट ऑफ, ये बेसिकली एक नेटवर्क, बेसिक वेरी बेसिक फॉर्म ऑफ नेटवर्क है कंप्रेस्ड एयर का। और सिमिलरली यहाँ पे मज़ीद आपके पास कुछ जो है वो सप्लाई लाइंस हैं जो कि आगे इस तरफ जा रही हैं, प्रॉब्ली कंप्रेस्ड एयर को यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। ये यहाँ पे आपके पास ये बॉटल्स टाइप चीज आपको नजर आए, दैट एक्चुअली दे आर द कंट्रोल वाल्व्स फॉर द कंप्रेस्ड एयर। अब यहाँ पे जो कंप्रेस्ड एयर सप्लाई आ रही है वो, और ये जो मेन सप्लाई लाइन में कंप्रेस्ड एयर विल बी प्रेजेंट एट ऑल टाइम्स, आप उसको ऑन ऑफ नहीं कर सकते, सो वो ऑन ऑफ ऑटोमेटिकली होगी जब भी आपका जो एक फिक्स्ड जो पर्टिकुलर डिजाइन प्रेशर है लाइन में वो अचीव हो जाएगा, तो ऑटोमेटिकली द कंप्रेसर्स विल शट डाउन, बट वर्कर्स को एट हैंड कोई कंट्रोल चाहिए जिससे वो कंट्रोल कर सकें कब उनको कंप्रेसर चाहिए कि नहीं, उसमें साथ में सेफ्टी इक्विपमेंट्स भी होते हैं। ठीक है, अब ये एफिशिएंट ऑपरेशन की बात हम करते हैं, तो सबसे पहला पॉइंट इसमें लोकेशन ऑफ द कंप्रेसर। लोकेशन के में एक तो उसकी जो मेन चीज है कि आपने कंप्रेसर में एयर सप्लाई करनी है, तो अगर आप किसी ऐसी लोकेशन में लगा, दैट्स वेरी बेसिक कॉमन सेंस की बात है, अगर आप ऐसी जगह पे लगा देंगे जहाँ पे फ्रेश एयर लिमिटेड है, बंद कमरा है, आप वहाँ आपकी जो उसकी वर्किंग है दैट विल बी कॉम्प्रोमाइज, ठीक है। लोकेशन ऑफ एयर कंप्रेसर द क्वालिटी ऑफ एयर ड्रॉन बाय द कंप्रेसर कैन इन्फ्लुएंस, ठीक है। अब एयर, अगर एयर की जो सप्लाई है वो आपको फ्रीली नहीं मिल रही, तो ऑफ कोर्स कंप्रेसर विल हैव टू डू मोर वर्क एंड मोर अमाउंट ऑफ एयर, अगर फ्रीली अवेलेबल है इट विल हैव टू डू लेस, वो टू एक्चुअली कूल डाउन द एयर, और अगर सेफ्टी इक्विपमेंट किया दैट एक्चुअली जस्ट शट डाउन द होल इक्विपमेंट बिकॉज ऑफ पर्टिकुलर टेम्परेचर से ज़्यादा जो है वो आपका सिस्टम नहीं जाना चाहिए, एयर इंटेक जो है वो उसको एज कूल एज पॉसिबल होना चाहिए, बिकॉज एज अ रूल ऑफ थंब एवरी 4 डिग्री डाउन इन हाई एनर्जी के ठीक है। अब ये डाटा है आपके पास के इंटेक के टेम्परेचर के पावर क्या इफेक्ट करता है, अगर इनलेट टेम्परेचर आप ये स्टैंडर्ड जो है ना वो उन्होंने जो ग्रे आना से एक्चुअली मींस स्टैंडर्ड, इसलिए इसको रिलेटिव एयर डिलीवरी 100% है यहाँ पे इनलेट टेम्परेचर ऑफ 15.5 डिग्री सेंटीग्रेड, पावर सेव्ड है ये क्योंकि रेफरेंस है इसमें, इसलिए यहाँ पे डिफरेंस जो जीरो है। अगर टेम्परेचर डिक्रीज कर देंगे यू सी रिलेटिव एयर डिलीवरी इज इंक्रीजिंग एंड 1.4% पावर आप सेव कर रहे हैं, लेकिन अगर आप टेम्परेचर को इंक्रीज करते जाएंगे आपकी रिलेटिव एयर डिलीवरी जो है ना एज कम्पेयर टू दिस पॉइंट डिक्रीज करती जाएगी, और सिमिलरली पावर सेविंग आपके नेगेटिव में विच मीन्स के पावर कंजम्पशन इज इंक्रीजिंग, ठीक है।
बता चुका हूँ आपको कि इंटेक आपकी 10वीं होनी चाहिए। अगर आपकी 10वीं नहीं होती तो यू हैव मल्टीट्यूड ऑफ प्रॉब्लम्स दैट यू गाइस कैन बिल्ड हियर। ठीक है, अब जो डस्ट का एक इफेक्ट जो होता है दैट एक्चुअली इन्फ्लुएंस द प्रेशर ड्रॉप, इसको आप यहाँ पे देख लीजिएगा। तो मतलब प्रेशर ड्रॉप अगर हम करते जाएंगे क्रॉस फिल्टर तो उसमें पावर कंजम्पशन की वजह से पावर कंजम्पशन आपकी इंक्रीज होती जाएगी। दैट्स वेरी एक्चुअली वेरी अगेन वेरी ड्रॉप है वो एयर फिल्टर इंक्रीज कर जाएगा। तो प्रेशर ड्रॉप क्यों फिल्टर में आपके डस्ट पार्टिकल्स जो है वो ट्रैप हो जाएंगे, वो चोक कर देंगे फिल्टर को। तो अगर आप यूज मोर पावर टू सप्लाई द एयर ह्यूमिडिटी है वो कम से कम होनी चाहिए, अदरवाइज अगेन टू रिड्यूस द ह्यूमिडिटी यू विल हैव टू डू मोर वर्क। ठीक है, ये सब चीज़ें जो हैं वो ये टेबल्स हैं, ये रिलेटिव नंबर्स हैं, इनको आप जो है वो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी के ऊपर, बिकॉज व्हेनेवर यू गो एट हायर एलिवेशन इट्स अ वेरी वेल नोन फैक्ट एट हायर एलिवेशन द डेंसिटी ऑफ एयर एक्चुअली डिक्रीजेज। तो द डेंसिटी डिक्रीज होती है स्पेसिफिक वॉल्यूम उसका डिक्रीज होता है, तो दैट एक्चुअली हैव अ डायरेक्ट इन्फ्लुएंस ऑन द पावर कंजम्पशन ऑफ कंप्रेसर्स। ठीक है, तो इन वेरी बेसिक वर्ड्स आपका जो प्रेशर है, एग्जाम्पल आपने कंप्रेसर अपना डिजाइन किया हुआ है 1 bar से 3 bar उसका प्रेशर आपने इंक्रीज करना है, लेकिन अगर बाहर एटमोस्फेरिक प्रेशर जो है वो ड्यू टू एलिवेशन वो डिक्रीज कर जाता है 1 bar से 0.8 bar के ऊपर या 0.8 bar के ऊपर, दैट मीन्स योर कंप्रेसर कैन नॉट कंप्रेस इट टू द सेम exhaust pressures the same value of 15 bar without putting in some extra work. ठीक है, तो इसीलिए हमें एक पर्टिकुलर कोई भी compressor होता है that's actually designed at particular elevation, जो उसके sometimes वो supplier आपको जो डाटा शीट देता है उसके अंदर वो छोटा सा नीचे mention होगा star के साथ कि this is at this particular elevation and at this particular temperature. क्योंकि जैसे जैसे ये चीज़ें पैरामीटर्स चेंज होती हैं तो हमारे पास वो जो उसके आउटपुट है जो उसकी जो एनर्जी इनपुट है वो भी चेंज होती है। अब इसमें यहाँ पे एक और बात जो है वो आप इस चीज़ को ध्यान में रखना पड़ेगा कि आप अगर एक चीज़ आपने जो उसका एक पर्टिकुलर कंप्रेसर आपने डिज़ाइन करवाया है लाहौर के हिसाब से वो 1 bar से 15 bar के ऊपर जो है आपको कंप्रेस और आपको उसको विदाउट एनी चेंजेस अपनी हुंजा वाली फैक्ट्री के अंदर जो है वो इंस्टॉल करने चल पड़े वो वहाँ पे वैसे ऑपरेट वैसे एफिशिएंटली ऑपरेट नहीं करेगा जैसे लाहौर में बैठ के करा बिकॉज ऑफ द डिफरेंस इन प्रेशर ड्यू टू एलिवेशन। ठीक है, तो ये अगेन इसका डाटा शीट है। कूलिंग वाटर सर्किट, कूलिंग जो है वो आपको इंटर कूलिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, तो कूलिंग वाटर सर्किट को आपको प्रॉपरली जो है ना वो उसको इंश्योर करना कि वो प्रॉपरली डिजाइंड है और जितनी इसको कूलिंग करनी है वो कर रहा है। दैट्स एक्चुअली सिमिलर, इसकी जो प्रॉब्लम्स हैं दे आर सिमिलर टू द प्रॉब्लम दैट वी एनकाउंटर इन द बॉयलर्स। इसमें डिजॉल्व सॉलिड्स की जो है ना प्रॉब्लम आ जाती है अगर, क्योंकि वो एक दफ़ा हीटअप हो गया और डिजॉल्व सॉलिड्स जो है ना हमने इंडक्ट कर लिए तो टोटल डिजॉल्व सॉलिड्स हैं वो उसके अल्टीमेटली उसकी हीट ट्रांसफर कैपेसिटी को जो है ना वो कॉम्प्रोमाइज कर देंगे और जो क्वालिटी है जो क्वांटिटी ऑफ कूलिंग जो है वो उसको चेंज कर देंगे। इसलिए कूलिंग वाटर सर्किट है उसको प्रॉपरली मेंटेन करना ज़रूरी है इन ऑर्डर टू इंश्योर द एफिशिएंट ऑपरेशन ऑफ कंप्रेस्ड एयर सिस्टम्स। ठीक है, एफिकेसी ऑफ इंटर एंड आफ्टर कूलर से भी इट्स एक्चुअली सिमिलर, यू हैव टू मेंटेन देम सो दैट दे कैन प्रोवाइड द ऑप्टिमम कूलिंग टू द इंटर एंड आफ्टर कूलिंग इक्विपमेंट्स। ठीक है।
अब प्रेशर सेटिंग्स हैं, रिड्यूसिंग डिलीवरी प्रेशर, अब इसमें जो दैट्स एक्चुअली एट अ सर्टेन फिक्स वैल्यू, आप ऐसे नहीं कर सकते कि आप उसको कहो कि यार आज हमें जो है वो 15 बार के ऊपर नहीं चाहिए, साफ वाले फ्लोर के ऊपर हमें 12 बार की सप्लाई चाहिए, तो हम उसको इस कंप्रेसर को उठा के वहाँ पर ले जाते हैं, तो ये कोई नहीं 15 बार का अगर करता तो हम ऐसा करते हैं कि जो इसकी जो लाइन है ना, उसके आगे जो रिलीफ प्रेशर रिलीज वाल्व लगा हुआ है उसको जो है उसकी सेटिंग हम 12 बार के ऊपर कर देते हैं, तो उससे क्या होगा कि जो हमें 12 बार पर मिल जाएगा, चलो कंप्रेसर हम यही वाले चला लेते हैं, लेकिन इसका इफेक्ट ये होगा कि आपकी जो एफिशिएंसी है, ओवरऑल एफिशिएंसी ऑफ द ऑपरेशन वो डिक्रीज कर जाएगी, बिकॉज द कंप्रेसर इज वर्किंग एज पर 15 बार रिक्वायरमेंट, इसमें वर्क जो है हम इनपुट जो हम दे रहे हैं 15 बार के हिसाब से दे रहे हैं, और वो 3 बार जो एडिशनल जो वर्क उसको करना पड़ रहा है जो टू इंक्रीज द डिलीवरी प्रेशर फ्रॉम 12 बार टू 15 बार एक्चुअली अब ज़ाया कर रहे हैं, दैट्स नॉट एन एफिशिएंट ऑपरेशन, ठीक है। तो इस तरह से वो आप और अगर इफ और एट द सेम टाइम अगर आप जो है वो अपने जो जो एक टेक्निकली इंजीनियरिंग सोल्यूशन आपको इस तरह से लगा लेते हैं कि चलो यार कोई बात नहीं चल रहा है तो चलता रहे, लेकिन इससे क्या होगा कि रिडक्शन इन डिलीवरी प्रेशर बाय 1 बार विल रिड्यूस विल इंक्रीज द पावर कंजम्पशन बाय 69%, दिस शुड बी करेक्टेड, ओके। कंप्रेसर मॉड्यूलेशन बाय ऑप्टिमम प्रेशर सेटिंग्स, again the same thing, just read it and we can talk about this later. अब जो लो एंड हाई प्रेशर एयर रिक्वायरमेंट्स हैं उसमें सेग्रीगेशन जो है ना वो भी यू नीड टू कंसिडर दस द लो प्रेशर एयर रिक्वायरमेंट इज कंसिडरेबल, इट इज एडवाइजेबल टू जनरेट लो प्रेशर एंड हाई प्रेशर एयर सेपरेटली एंड फीड टू द रिस्पेक्टिव सेक्शन इंस्टेड ऑफ रिड्यूसिंग द प्रेशर थ्रू प्रेशर रिड्यूसिंग वाल्व्स which invariably waste energy. ओके ऑल राइट, सो सो या तो अगर हमें इफ द लो प्रेशर एयर रिक्वायरमेंट इज कंसिडरेबल, मैं कुछ आपको बताया था, तो आपको आपको उनको सेपरेटली जो है वो फीड करना चाहिए रादर देन यूज सम प्रेशर रिड्यूसिंग वाल्व्स व्हिच इनवेरिएबली वेस्ट एनर्जी, ठीक है। तो प्रेशर ड्रॉप इन एयर लाइन्स, एयर लाइन्स हैं आपकी,
दैट शुड हैव मिनिमम प्रेशर ड्रॉप। ये फ्लूइड फ्लो में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि जो आपका जो भी कोई भी प्रेशर कोई भी लाइन होती है, जो पाइपिंग नेटवर्क्स होते हैं उनमें डिफरेंट जॉइंट्स हम यूज करते हैं और हर जॉइंट के ऊपर जो है ना कुछ ना कुछ प्रेशर ड्रॉप होता है। तो इन ऑर्डर टू हैव अ मोर एफिशिएंट ओवरऑल ऑपरेशन वी हैव टू डिजाइन अ पाइपिंग नेटवर्क सच दैट वी हैव अ मिनिमम प्रेशर ड्रॉप इन द लाइन्स। अगर हम बहुत ही जो है ना वो उसको घुमा फिरा के जिग जैग और उसमें बहुत अब्रप्ट जो है ना वो एंगुलर चेंज जो फिटिंग्स हम उसमें यूज़ करेंगे जहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रेशर ड्रॉप होगा तो वो अल्टीमेटली हमारे पूरे सिस्टम की एफिशिएंसी को इफेक्ट करेगा। सो दैट इज़ व्हाई वी हैव टू डिज़ाइन द पाइपिंग नेटवर्क सच दैट दे हैव अ मिनिमम प्रेशर ड्रॉप इन एयरलाइंस। ठीक है, ये अगेन वी हैव टिपिकल एनर्जी वेस्ट ड्यू टू स्मॉलर पाइप डायमीटर। अगर हम जितना पाइप का डायमीटर वो जो फिटिंग्स के साथ साथ जो पाइप का जो डायमीटर है तो जितना हम छोटा पाइप यूज करेंगे उतनी उसमें जो है वो लॉसेज जो है वो प्रेशर ड्रॉप लॉस इन टर्म्स ऑफ प्रेशर ड्रॉप वो ज़्यादा होता जाएगा। एंड इन ऑर्डर टू सेलेक्ट कि हमने किस बोर का पाइप यूज करना है देन अगेन वी हैव टू मेक अ कॉम्प्रोमाइज बिटवीन द प्रेशर ड्रॉप एंड द इकोनॉमिक्स। एक अल्टीमेटली हम जो है वो एक बीच में कोई एक वैल्यू डिसाइड करेंगे जिसमें हम देखेंगे कि अच्छे यार प्रेशर ड्रॉप पे हमें इन टर्म्स ऑफ मनी जितना नुकसान हो रहा है वो जस्टिफाई करता है इस पर्टिकुलर डायमीटर के पाइप की परचेज को, क्योंकि इससे अगर हम ज़्यादा एडिशनल एक्सपेंडिचर उसके ऊपर करना पड़ेगा तो अगेन यहाँ भी आपने वही प्रिंसिपल वो अप्लाई कर सकते हैं कि आपने कैसे डिसाइड करना है कि कौन सा पर्टिकुलर डायमीटर्स के पाइप्स हमने मेंस में या फिर आगे जो ब्रांच सप्लाई लाइन्स हैं उनमें कौन से। इसी तरह हम उनका पाइप्स का डायमीटर उनका प्रेशर ड्रॉप पर 100 मीटर और इक्विवेलेंट पावर लॉस जो है इस तरह के वो डाटा गिवन होते हैं एंड देन वी कैन अल्टीमेटली कैलकुलेट कि हमारे पास कौन सी सिचुएशन जो सबसे बेहतर रहेगी। ठीक है, अब जो पाइप की फिटिंग्स हैं उसमें गेट वाल्व 90 डिग्री लॉन्ग बैंड एल्बो रिटर्न बैंड एंड सो ऑन, ये सारे जो बैंड हैं इनके अंदर जो है ना वो हमारे पास लॉसेस जो है वो अल्टीमेटली हमारे पास कितनी रेजिस्टेंस है कितना प्रेशर हम एक कॉम्बिनेशन ऑफ पाइप बहुत तरीके का रिकनेक्टिव की तो कन्वर्सेशन है अब रिकनेक्टिव है। Guys, you can hear me, right? Yes, sir. Okay, right. Secondly, in some cases, what can happen is since the compressed air system is already available, plant engineer may be tempted to use compressed air to provide air for low pressure applications such as agitation pneumatic conveying or combustion air. ठीक है, अब ये जो particular equipment है जहाँ पे बहुत ही low pressure है जो है वो आपको चाहिए pressure very close to atmospheric pressure,
तो वहाँ पे यूज़ करने के लिए कंप्रेस्ड एयर सिस्टम सूटेबल नहीं होता। अगर वहाँ पे हम ब्लोअर या फैन यूज़ करें तो दैट विल बी मच मोर एफिशिएंट। लेकिन ऐसे मतलब ये नहीं कि आपके पास हम गए चलो कंप्रेस्ड एयर सिस्टम लगाया वहाँ से थोड़ी सी लगा के तो हम ये थोड़ी सी कंप्रेस्ड एयर यूज़ कर लें हम लो प्रेशर एप्लीकेशन के लिए, दैट इज़ नॉट सूटेबल। तो उसके लिए हमें ब्लोअर ही यूज़ करना चाहिए जहाँ पे ब्लोअर जाना वो ज़्यादा एफिशिएंट है, बिकॉज एक्चुअली एज द नेक्स्ट सेंटेंस इज द यूजिंग अ ब्लोअर ओनली कॉस्ट अ फ्रैक्शन ऑफ कंप्रेस्ड एयर जनरेशन एंड कॉस्ट। ठीक है, तो इसलिए जो है वो इन अदर वर्ड्स एक्चुअली इट्स ऑल्सो जनरल रूल ऑफ थंब के जो चीज़ जो भी इक्विपमेंट जिस काम के लिए होना उसको उसी काम के लिए यूज़ करना चाहिए और उसी पैरामीटर्स के ऊपर यूज़ करना चाहिए। एक्चुअली दैट एक्चुअली गोज बैक अदर पैरामीटर्स एज वेल कि एलिवेशन एक पर्टिकुलर एलिवेशन का आप चीज डिजाइन करवाइए उसको उसी पे यूज करें। एक पर्टिकुलर एनवायरनमेंट के लिए आपने जो है ना वो यूज डिजाइन करवाइए उसको यूज करें। अगर आप उसका एनवायरनमेंट चेंज करेंगे या उसके ऑपरेटिंग पैरामीटर्स चेंज करेंगे तो यू विल हैव यू माइट एंड अप विद अ वेरी लो एफिशिएंट सिस्टम जस्ट लाइक इन दिस केस। Like it is flow from the compressor is necessary। अब आगे आपको जो है ना वो रेगुलर फ्लो नहीं चाहिए, जो एक्सियल जो रोटरी टाइप कंप्रेसर है वो आगे से आपका एयर जो है वो आइडल चलते रहते हैं। अगर आगे से फ्लो जो है वो रुक जाए बंद हो जाए तो आपका सिस्टम को और आइडल तो पावर कंज्यूम कर रहा है होना चाहिए प्रेशर से लिमिट से ज्यादा प्रेशर शुड डाउन ऑफ एंड सिस्टम शुड डाउन ऑफ लोअर एंड लोअर अगेन सेम थिंग ना। ये कुछ चीजें ऐसी हैं जैसे and if you have any questions you can ask them we have to wind up because time is almost finished। तो कोई अगर ऐसी चीज़ हो तो आई विल एक्सप्लेन, अदरवाइज आई एम जस्ट स्किपिंग थ्रू द मटेरियल। आप इसको देख लीजिएगा तो यस ऑफ कोर्स इट्स नॉट जस्ट अ कंप्रेसर, यू हैव टू अवॉइड मिस यूज ऑफ एवरीथिंग। ठीक, और जो अभी पीछे कि कंप्रेसर को हम ब्लोअर की जगह पे यूज़ कर रहे हैं तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा इनएफिशिएंसी आपकी आपका ऑपरेशन इनएफिशिएंट हो जाता है, दैट्स आल्सो वन फॉर्म ऑफ मिसयूज़। ठीक है, एयर लीक्स एंड एनर्जी वेस्टेज कोर्स, जिस तरह प्रेशर ड्रॉप होने की वजह से आपकी एनर्जी जो है वो वेस्ट हो रही है, इसी तरह एक एग्जांपल भी है कि उसको हम देखें शिफ्ट जस्ट मोटा। एक ऐसा जो इसकी क्वांटिफिकेशन के लिए और उसकी आइडेंटिफिकेशन के लिए कुछ स्टेप्स हैं वो ये आप The leakage है that's actually calculated by this formula। तो जो T वैल्यू बटी तो इसको हम कितनी है उसको लोड करते हैं फिर अनलोड करते हैं और टाइम इसको एक्चुअली अगर तो आपके पास
आपने सिस्टम को कंप्रेस किया है एक घंटे में आपने सिस्टम को लोड किया है टू रीच द 15 बार फॉर एग्जांपल एंड इट टेक्स लाइक 15 डेज एंड स्टेज दैट 15 बार फॉर 15 डेज एक घंटे के मुकाबले में 15 डेज दैट्स अ वेरी लॉन्ग टाइम तो परसेंटेज ठीक है. और अगर तो आपका फॉर एग्जांपल एक घंटे में आपने लोड किया तो एक घंटे में ही वो सारा प्रेशर लीक आउट होके फॉर्मूला कोई इंपॉर्टेंट टू वी आइडेंटिफाई के हमारे है you can read about them to ultrasound respirator and operation okay the filters and then regulators look so you can you guys can just read it For the next lecture, we will have like 15 to 20 minutes. This may be impressive. Excuse me, sir. जी जी सर एक्चुअली एक तो आपकी आवाज़ नहीं आ रही थी वो हम रिकॉर्डिंग में कंपनसेट कर लेंगे सर. सर एक्चुअली वो पूछना था सर कि मिड्स के सिलेबस क्या है और फाइनल्स के लिए क्या है हमारा. मिड्स का सिलेबस इससे पहले जो ही पढ़ा था मिड्स का सिलेबस है. सॉरी सर आपकी आवाज़ नहीं आई सर. मैं आपको अपडेट कर दूंगा ऑन मैसेज के मेंस का सिलेबस का. ओके सर. सर ओ एंड सर पेपर पैटर्न बता दीजिएगा सर कि किस तरह का पेपर. You have to optimize the checklist of intake. Clean air filters regularly, compressor valves in good, should be in good conditions and so on. ठीक है ये एक सैंपल देख लीजिएगा. Any सर जी आवाज नहीं आ रही. सर ये आज का पूरा लेक्चर इसी तरह का था क्या आवाज आ रही थी और नहीं.
So can we compensate it on later? बंद कर दिए तो आप आवाज़ मैं एक्चुअली वीडियो भी बंद कर देता हूँ, तो मैं आप बेहतर हो जानी चाहिए क्योंकि लेक्चर बंद हो गया और